अस्सलामुअलैकुम गाइस, यूट्यूब मुन्नी चैनल में आप सबका स्वागत है। देखिए मैंने लाई हूँ आपके लिए बेहतरीन काढ़ा। देखिए कितना मज़े का और कितना अच्छा, बच्चों के लिए बड़ों के लिए। अगर आपको इसके रेसिपी चाहिए तो चलिए मुन्नी के किचन में। तो इसको बनाने का तरीका आप बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप देखिए तो आपके समझ में आ जाएंगे। ये मैंने वायरल इन्फेक्शन के लिए जो काढ़ा बनाया है, जो काढ़ा बनाकर बताई हूँ, वही काढ़ा मैं अपनी बच्ची को पिला रही हूँ। तो मैंने इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपने यूट्यूब में चैनल में बता दिया है, तो आप बिल्कुल देखिए और स्टेप बाय स्टेप बनाकर पीजिए। ये बहुत फ़ायदेमंद और बहुत अच्छा